देखो तुमने फलां शख्स का दिल तोड़ दिया, ये अच्छा काम नहीं किया। ये है लव्वामा, जिसकी कसम खाई गई, ला उक़सिमु बियौमिल क़ियामति वला उक़सिमु बिन्नफ्सिल लव्वामा। ये नफ्स लव्वामा हर इंसान में है, और जैसे हमारे जाहिरी वजूद के तकाजे हैं, भूख लगती है, प्यास लगती है, इसे कपड़े की जरूरत है मौसमी असरात से बचाव के लिए, ये जो मानवी शख्सियत हमारी अंदर है, ये भी कुछ डिमांड करती है। और इंसान अपने आप को मुतमईन करता है, रैशनलाइज करता है। ठीक है, ये तो